जितने मैं इस वीडियो को देख रही है, वीडियो को पूरा देखे भाई साहब। बिल्कुल पूरा जरूर देखें। सही बात है ना? बिल्कुल शुरू से लेके लास्ट तक देखें। हाँ आज आपके लिए लेके आए चुन चुन के नायाब नगीने। भाई साहब, आज तो डायमंड ही लेके आए हैं सारे के बिल्कुल सारे। जी, बिल्कुल सफेद सोना कह सकते हैं। बिल्कुल जी, जो भाई थार पार्कर पालना चाहते हैं, थार पार्कर शौकीन है, तो आज की वीडियो उन भाइयों के लिए। बिल्कुल जी, सही बात है ना? तो बिल्कुल। जितने भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक देखे भाई साहब। और लाइक और शेयर जरूर करें। ये तो करना जरूरी होता है भाई साहब, बिल्कुल जी, क्योंकि बिल्कुल। गौमाता लेके एक लाइक तो बनता ही है। जी बिल्कुल सही बात है ना? और जितने भी भाइयों हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहता हूँ, अगर आप किसी भी भाई से पशु खरीद रहे हो तो वीडियो कॉलिंग करके चेक कर लिया करो। बिल्कुल जरूर देखा करो। ये भाई साहब चेक कर लिया करो। भाई साहब आपकी मैंने एक दो वीडियो लगाई थी, पिछली वीडियो लगाई थी आपने, गौमाता थी साहिवाल, उसकी क्लिप उठा के जो फ्रॉडी है अपना नंबर लगा रखा है उस पे, देखा था मैंने, है ना? हाँ ये जी। चीज है, तो इस चीज से थोड़ा सावधान रहे। बिल्कुल सावधान रहें। और बिल्कुल आप, मैं तो यही बोलता हूँ, खुद विजिट करो। विजिट नहीं कर सकते तो आप वीडियो कॉल तो जरूर करो। बिल्कुल सही बात है, वीडियो कॉल करना जरूरी होता है। बिल्कुल जी, क्योंकि जो आपका पैसा ऐसा बर्बाद मत किया करो। ऐसे जो फ्रॉडी है ना, 5-5 हजार रुपए डलवा लेते हैं, बाद में गाय नहीं बेचते हैं, तो इनसे थोड़ा सावधान रहो। तो जितने भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, आज आपको मिलेंगे एक से बढ़ के टॉप नगीने, और वो भी थार पार करके। भाई साहब अटर क्वालिटी देखो कितनी शानदार है गौमाता की। सही बात है ना भाई साहब? जी बिल्कुल। तो अगर बिल्कुल, आपके फार्म पे कोई ऑफलाइन आता है, विजिट करता है, तो रहने सहने की व्यवस्था मिल जाएगी? बिल्कुल मिल जाएगी भाई साहब। खाने पीने का कोई चार्ज? भाई साहब क्या चार्ज है? अपने घर पे 4 आए 10 आदमी आए, कोई खाने पीने का चार्ज थोड़ा ना लगे। बिल्कुल सही बात है। कोई अपने इंसान को मिलता है, कुआं को कभी नहीं मिलता। सही बात है, कोई अपने रिश्तेदार के साथ आना चाहता है तो बिल्कुल आए जी, आ सकता है ना? बिल्कुल। बिल्कुल जी, वेलकम है सभी का। तो जितने भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, फार्म पे आओ, विजिट करो, और भाई साहब वीडियो को लाइक करो और कमेंट करो जी। नमस्कार भाई साहब। नमस्कार भाई साहब, राम राम। और जय गौ माता। जय गोपाल। और वीडियो देखने वालों को भी राम राम जी। राम राम जी, राम। जितने भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को पूरा देखे भाई साहब। बिल्कुल जी, बिल्कुल। सही बात है ना? पूरा देखने का क्या बिल्कुल। फायदा है भाई साहब? पूरा देखने से फायदा ये है भाई साहब, हर बजट की और हर नस्ल की, हर क्वालिटी की गाय का बिल्कुल पता सही चलता बात है जी। हर क्वालिटी की गौ माता भी मिलती है, और कुछ अच्छा नॉलेज भी मिलता है सुनने को। सही बात है ना? जी, कि जी। कई भाई ऐसे होते हैं तो थोड़ा सा वीडियो को ओपन कर देते हैं, बाद में बंद कर देते हैं। तो वीडियो को पहले तो लाइक करें, कमेंट करें, और कमेंट के अंदर जय गौ माता जरूर लिखें। जरूर लिखें, क्योंकि भाई साहब गौ माता के लिए एक लाइक तो बनता है। बिल्कुल फ्री होता है। हाँ जी। तो भाई साहब आपकी जितनी भी गौ माता है, उनकी डिटेल है के बाद में, सबसे पहले तो अपना शुभ नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर बोलो जी। मेरा नाम दुलीचंद है जी, कामधेनु डेयरी फार्म, विलेज 5C छोटी, जिला व तहसील श्री गंगानगर, और स्टेट राजस्थान है जी। ठीक है जी। जो आपका भाई साहब गांव है, ये गंगानगर से कितनी दूरी पे है? 13 किलोमीटर है जी। ओनली 13 किलोमीटर की दूरी पे है। हाँ जी। मोबाइल नंबर भाई साहब? 8690099957। ठीक है, एक नंबर है। हाँ जी। भाई साहब ने जो नंबर बताया, मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दिया जी। इसी नंबर पे आप किसी भी प्रकार की जानकारी ले सकते हो। अगर आप ऑफलाइन आ रहे हो भाई साहब के पास, रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड पे आते हो, तो एक बार फोन कर लेना, गाड़ी की व्यवस्था है भाई साहब के पास। जी बिल्कुल जी। कभी भी फोन कर सकते हो, अटेंड किया जी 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 किया जाओगे। सही बात है ना? जी। ठीक है जी। तो आज के लोड में कितनी गौ माता दिखाओगे भाई साहब? आज के लोड में 5 गोमाता है जी, एक बछड़ी है। अच्छा, 5 गौ माता है। मेरे को लग रहा है थार पार करे सारी, है ना? सारी की सारी एक ही ब्रीड के थार पर। बिल्कुल सही बात है जी। अगर आप थार पार खरीदना चाहते हो तो डायरेक्ट सीधा गंगानगर आओ, भाई साहब को फोन करो, और कामधेनु डेयरी फार्म 5C में आ जाओ। जी। सही बात है ना? जी बिल्कुल। अगर कोई भाई साहब साहिवाल खरीदना चाहता है तो? साहिवाल भी है अपने, आज दूसरे फार्म पे जगह नहीं थी, हाँ तब इस फार्म पे मंगवाई, नहीं तो एक फार्म अपना और है, वहां सीधा बिल्कुल सही स्पेशल बात है साहिवाल जी। का काम है। अगर साहिवाल खरीदना चाहते हो तो भी मिल जाएगी। लगभग थार पार कर आज जितनी भी गौ माता है, सारी की सारी थार पार थार कर पर इस फार्म पे सारी थार पर रखते हैं, दूसरे पे साहिवाल रखते ठीक है जी। कितनी ब्याई हुई, कितनी प्रेग्नेंट है? हैं। इसमें 3 गोमाता ब्याई हुई है जी, हाँ और 2 गोमाता प्रेग्नेंट है जी। ठीक है जी। और दूध की क्षमता क्या रहेगी? दूध की क्षमता है जी 12-13 लीटर से लेके 16-17 लीटर तक। बिल्कुल सही बात है जी। तो अगर आपसे कोई मिल्किंग चेक करता है, उसका टोकन रहता है भाई साहब? बिल्कुल जी, जो भी भाई गाय देखेगा, अपना वो सस्ते वाला काम नहीं है जी, ना ही अनब्रीडिंग वाला काम है, अपना काम है ब्रीडिंग का। अच्छा, ये बात है। ठीक है, ठीक है जी। इसलिए एक ही ब्रीड की सारी गौमाता दिखाएंगे। बिल्कुल सही और बात जो है जी। दिखाएंगे वो नायाब नगीने दिखाएंगे। टॉप नगीने है भाई हाँ साहब। जी। अगर कोई भाई जैसे ब्रीडिंग पे काम करना चाहता है, तो सीधा डायरेक्ट भाई साहब से संपर्क कर सकते हो। लमसम भाई साहब, अभी जो पिछले 6 महीने में कम से कम 3-4 गौमाता ऐसी दी है थार पारकर, जो राजस्थान के कई मेलों में जो फर्स्ट और सेकंड पोजीशन पे आई है। अच्छी ये बात है। हाँ जी। ठीक है, वो आपके फार्म से गई है जी।
बिल्कुल सही बात है जी। अगर आपके फार्म पे कोई भाई विजिट करता है, ऑफलाइन आता है, अगर आप फार्म से मतलब आपके फार्म से मतलब 6 गौमाता है वैसे, जी। और खरीदना चाहता है थार पार कर, तो भाई साहब और दिखा देंगे जी, कोई दिक्कत और वाली भी बात दिखा दोगे ना? नहीं। हाँ जी, ठीक है जी। रहने सहने की सारी व्यवस्था मिलेगी? बिल्कुल जी, खाने पीने का कोई चार्ज नहीं है? कोई चार्ज नहीं है जी। रहने सहने की सारी व्यवस्था मिलेगी, खाने पीने का कोई चार्ज नहीं है, और जो भी सुविधा मिलेगी भाई साहब घर जैसी सुविधा मिलेगी। सही जी, बात है ना? बिल्कुल जी, बिल्कुल। अगर आपके फार्म पे कोई भाई विजिट करता है, ऑफलाइन आता है, अगर आपके फार्म से कोई गौमाता नहीं पसंद आती, बाहर अगर फील्ड में खरीदता है, उसका कोई कमीशन रहता है भाई साहब? कमीशन कोई नहीं है भाई साहब। अच्छा। देखो, वो एक मान सम्मान वाली बात है। इतनी दूर से इंसान भी अगला चल के आता है 500,000 किलोमीटर से, तो 1,000-2,000 रुपए कोई मायने नहीं रखता जी। बिल्कुल सही जो बात है। गाड़ी में चलेंगे, जो डीजल खर्चा होगा वो अगले का लगेगा, वो डालना पड़ेगा। जी। बिल्कुल सही बात है। अगर आप इनके फार्म पे विजिट करते हो तो आपको वीडियो के अंदर तो 6 गौमाता दिखाई देती है, यहाँ पे आती आओगे रहती है जी गौमाता, 365 दिन अवेलेबल रहती है। बिल्कुल सही बात है। तो सबसे पहले कौन सी गौमाता की डिटेल दोगे? 1 नंबर वाली गौमाता। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई साहब, वीडियो के साथ अंत तक बने रहे और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। पहले नंबर पे कौन सी नस्ल आ गई? थार पारकर नस्ल है जी। थार पारकर का नींद आ गया स्टार्टिंग में। हाँ जी। ठीक है जी। कौन से ब्यात में ब्याई हुई भाई साहब? दूसरी बार ब्याई है जी, दूसरे ब्यात में ब्याई हुई है। और कब की? ब्याई को आज 6 दिन हुए हैं जी। 6 दिन की ब्याई हुई है। हाँ जी। बच्चा क्या साथ में? बछड़ी है जी, लोटरी वाली गौमाता? 21,162 के सीमन की। हाँ जी, बिल्कुल लॉटरी है जी। स्टार्टिंग में धमाका आ गया। बछड़ी वाली गौमाता जैसी माँ है वैसी बेटी लेके आई है जी बिल्कुल जी। 21,162 की है ना? हाँ जी, 21,162 की बछड़ी है ठीक है जी। जी। और जो खुद गौमाता है, हाँ। ये सूरतगढ़ फार्म से गाय आई थी, उसकी बछड़ी है जी। अच्छा ये बात है क्या? हाँ जी। ठीक है। जो सूरतगढ़ में सीसीएफ फार्म बना हुआ है। हाँ जी, अगर कोई भाई रिकॉर्ड मांगेगा, रिकॉर्ड भी दे देंगे। बिल्कुल सही बात है जी। और सभा में कैसे गौमाता? बिल्कुल ठंडी बर्फ जैसी। बाकी कोई जैसे स्वभाव और मर्जी, चेक करना तो चेक करवा के दे देंगे। जैसे मर्जी नीचे बैठ जाओ। ठीक है जी। तो अभी कोई मिल्किंग चेक करता है तो करंट में अभी 12 से 13 लीटर दूध तैयार है जी। बिल्कुल तैयार है या खींच दे रही है अभी? बिल्कुल, जो खीस है चाहे दूध है। हाँ आज 6 दिन हो गए, मान लो दूध ही मान लो। बिल्कुल सही बात है जी। पूरा दूध तो 20 दिन में गाय गौमाता अपने दूध पे आती है। सही बात कही है। आज 6वां दिन है, 12 से 13 लीटर बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल 2 जी। टाइम 3 टाइम 4 टाइम अपने हाथ से मिल्किंग करके लेके जाए। यहाँ आए, मैं बोलता हूँ ऑनलाइन से अच्छा आप ऑफलाइन खुद आओ। बिल्कुल सही बात है। हर वीडियो में चला चला के बोलते हैं भाई साहब विजिट करो, ऑफलाइन आओ, अपने हाथों से गौमाता का दूध निकाल के चेक करो, गौमाता का स्वभाव चेक करो। अब बहुत से भाई कई बार बोल देते हैं भाई साहब यार घर भेज दो, घर पेमेंट ले लेना। देखो हाँ। जी, हमारे पास घर वाली कोई स्कीम नहीं है। अच्छा ये क्योंकि आज हम किसान के घर से हम गौमाता लेके आते हैं। हाँ हम खुद जाके देख परख के अच्छी तरह से जांच करके फिर लेके आते हैं। बिल्कुल सही अगले बात है को जी। तुरंत पेमेंट हैंड टू हैंड दे के आते हैं। बिल्कुल तो मैं सही भी बात यही है। बोलूंगा सभी किसान पशुपालक भाइयों से, भाई 100 से 99% आप खुद आके देख परख के देख परख के लो। बिल्कुल सही बात है साथ जी। में आपको गौमाता के स्वभाव का पता चलेगा, हाँ हमारे स्वभाव का पता चलेगा। सही ठीक है। बात है। अगर वीडियो पे भी आप ऑनलाइन गौमाता खरीदते हो तो आप एक बार वीडियो कॉल करके सौदा करने के बाद आप वीडियो कॉल करके गौमाता जरूर देखें भी जो चीज हम जिससे खरीद रहे हैं वो चीज उसके पास है या नहीं है। बिल्कुल सही बात है जी। और भाई साहब कीमत क्या रखी है इसकी? इसकी 3,50,000 रुपया। 3.5 लाख रुपए। हाँ जी। ठीक है। 3,50,000 रुपए कीमत है। और इसमें आपको मिल रही है बछड़ी वाली गौमाता, बछड़ी वाली गौमाता, प्योर थार पारकर। किसी भाई को जाके ब्रीडिंग के लिए मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बड़ी बड़ी ब्रीडिंग दे रहे हैं। बिल्कुल सही बात है जी। यहाँ से सीधी गौमाता खरीदो और ब्रीडिंग पे काम करो जी। और भाई साहब जो शौक का कोई मोल नहीं होता। सही बात है ना? मैं बोलता हूँ एक साइड घर पे डिफेंडर खड़ी होगी, एक साइड गौमाता और ये बछड़ी खड़ी हो, हाँ तो लोग उसको कम देखेंगे, इसको ज्यादा देखेंगे। गौमाता को ज्यादा देखेंगे। 6 महीने बछड़ी को खुला दूध पिला दे, हाँ स्टाम्प पे लिख देता हूँ 1 लाख रुपए की बछड़ी वापस ले बछड़ी लो। बिल्कुल तैयार है जी। और बाकी कोई फार्म पे आके लेता तो मान सम्मान हो जाएगा। बिल्कुल मान सम्मान कर देंगे। ठीक है जी। अगर किसी भाई को गाय पसंद आती है स्वभाव चेक कर लेना, बाकी चेक करवा के दे देंगे। बिल्कुल। अगले को माता और दिखा दो भाई साहब। दूसरे नंबर पे कौन सी नस्ल आ गई? ये भी थार पारकर नस्ल की है। थार की रानी थार पारकर है। हाँ जी। 100 वो ब्लैक वाली थार होती है हाँ और जी। ये व्हाइट वाली थार आ गई। हाँ जी। सही बात है ना? वो थार रॉक्स होती है, ये दूसरी थार है जी। बिल्कुल सही बात वो है। भी रेगिस्तान की रानी है और ये भी रेगिस्तान की रानी है। बिल्कुल सही बात है चंदन जी। फार्म साइड की है जी। भाई साहब ये जो गौमाता होती है जैसलमेर की है। थार पारकर, ये गौमाता होती है, मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज्यादा होती है इनमें। हाँ जी। हाँ जी। जो इनका दूध होता है वो सबसे उत्तम माना गया है। बिल्कुल जी बिल्कुल। सही बात है ना? जैसे बिल्कुल, पूजा पाठ हो, जाप हो, इसका दूध सबसे सर्वश्रेष्ठ माना गया है। और भाई साहब ये जो बीमारियां ना, ये जो गौमाता, इसको बीमारियां भी बहुत कम लगती है। जी बिल्कुल। सही बात है ना? जी। प्रेग्नेंट है क्या ये? बिल्कुल क्या बने जी, कितने महीने की है? 1 से 1.5 महीना बाकी है जी। ठीक है जी। कौन से ब्यात में पाएगी? दूसरी बार ब्याएगी। ठीक इसको है। भी 66 सीमन लगा हुआ है जी। अच्छा इसको भी है ना? हाँ जी। ठीक है जी। कोई प्रेगनेंसी चेक करना चाहता है तो बिल्कुल करवा के देंगे जी, अपने को क्या दिक्कत है। बिल्कुल सही बात है। अगर जैसे ये प्रेग्नेंट गौमाता लेते हो, हर वीडियो में बोलते हैं अगर प्रेग्नेंट गौमाता लेते हो तो उसकी प्रेगनेंसी अवश्य चेक करवाएं। प्रेगनेंसी चेक करवाओ, थन चेक करो। बिल्कुल जी। और हाइट में देखो कितनी शानदार गौमाता है भाई मैं साहब। बोलता हूँ हाइट हम बहुत ही देखो, टॉप क्लास है जी। और गलकंबल देखो गौमाता का, और शाइनिंग देखो, 1 नंबर की गौमाता है। हाँ जी। तो भाई साहब
अब की बार दूध क्षमता क्या रहेगी इसकी? भाई साहब पहले बार में दूध दिया इसने 15 से 16 किलो। 15 से 16 लीटर। अब की बार 17-18 किलो दूध दे देगी। बिल्कुल शुद्ध ठंडे स्वभाव की है। बिल्कुल सही बात। पीठ पुटा देखो कितना शानदार है गौ माता का। मैं बोलता हूँ हाथी जैसी गौ माता है जी। बिल्कुल सही बात है जी। भाई साहब के कंधे के अब बराबर मेरे आई तो है। हाइट ही खुद की 6 फुट से ऊपर है, हाँ तो छोटी लग रही है पास में बिल्कुल खड़ी। सही बात है लेकिन जी। खुद आके जो देखेगा अगर ना, ऑफलाइन आके चेक करोगे तो भाई साहब जो बात कही है वो इससे ट्रिपल ही मिलेगी आपको। हाँ सही जी, बात है ना? बिल्कुल जी। ठीक है जी। कीमत क्या रखी है भाई साहब इसकी? इसकी कीमत है 95,000 रुपए। 95,000 रुपए। हाँ जी, ठीक है जी। 95,000 रुपए कीमत रखी है जिसमें आपको मिल रही है। बाकी कोई भाई प्रेगनेंसी चेक करना चाहता है अब की तो बार check 17-18 किलो दूध आराम से देगी। आराम से दे देगी ना? हाँ जी। ठीक है जी। अगले को माता और दिखा दो भाई साहब। तीसरे नंबर पे कौन सी नस्ल आ गई? ये भी थारपारकर नस्ल की है भाई साहब। भाई साहब आज पूछने की जरूरत ही है नहीं। मैं बोलता हूँ दूसरी नस्ल की गाय नहीं है, सारी थार की बिल्कुल थार। सही बात है जी। हमारा फर्ज बनता है वहां से पूछना पड़ता है ना। कई जी, बार जी। कमेंट आते हैं भाइयों के, नस्ल पूछा करो इनसे। जी तो ये थार पारकर में आ गई। हाँ जी। कौन से ब्याह में ब्याही हुई है? ये दूसरे ब्याह में ब्याहेगी जी। अच्छा प्रेग्नेंट है क्या अभी? प्रेग्नेंट है जी। ठीक है जी। देखो भाई साहब प्रेग्नेंट है। अडर क्वालिटी देखो कितनी शानदार बनाई है गौ माता ने। गलकम्मल देखो, हम्प देखो और बिना सिंगों में। हाँ जी, यही बात है ना? बिल्कुल जी। ठीक है जी। तो ये कौन से ब्याह में ब्याहेगी? दूसरी बार बच्चा देगी। ठीक है। 99% गारंटी है जी बछड़ी की। अच्छा, सेक्सर बछड़ी की? सीमन लगा हुआ है ठीक है। KGSG का। अच्छा KGS का सिमन लगा हुआ है और बछड़ी की गारंटी है पूरी। बिल्कुल जी, बछड़ी आएगी साथ में। बिल्कुल गारंटी है। वाजिब भाई साहब। बछड़ी की अगर कोई guarantee किसान बाइक खरीदता है तो इसलिए इसके पिछले ब्याह की बछड़ी की और फोटो साथ में दूंगा, इसके साथ में वीडियो। सारा रिकॉर्ड पड़ा है आपके पास है हाँ ना? जी। ठीक है जी। तो अब की बार दूध क्षमता क्या रहेगी इसकी? अब की बार दूध डाल देगी ये 15-16 किलो। 15-16 लीटर डाल देगी। हाँ जी। ठीक है जी। और कीमत क्या रखी है इसकी? इसकी कीमत है 2,51,000 रुपए। 2 लाख रुपए। 2,51,000 रुपए हाँ कीमत जी। है। बाकी कोई फार्म पे आके लेता है या वैसे लेता है तो मान सम्मान हर गौ माता में होगा। बिल्कुल जी, बिल्कुल करना ही पड़ता है भाई मैंने साहब। शुरू में बता दिया जी, अनब्रीडिंग वाला अब की बार काम ही नहीं है। अच्छा जो होगा वो सामने होगा। बिल्कुल सही बात है जी। तो भाई साहब जो ब्रीडिंग पे काम करना चाहते हो तो दूध है वो मायने नहीं रखता। उसमें क्वालिटी मायने रखती है, ब्लड बिल्कुल लाइन सही मायने बात है रखती जी। है। हर वीडियो में बोलते हैं अगर दूध पे काम करना चाहते हो तो क्रॉस में खरीदो, अगर आप ब्रीडिंग पे काम करना चाहते हो तो ओरिजिनल ये जो थारपार का सामने है वो खरीदो। मैं जो गाय मेरे से जा रही है, हाँ जो भी किसान पशुपालक भाई, हाँ। मैं बोल रहा हूँ 6 महीने का बछड़ा हो चाहे बछड़ी हो, बछड़ा हो तो 17,000 रुपए का वापिस लूंगा, बछड़ी हो तो लाख रुपए की वापिस लूंगा। अच्छा ये बात है। कंडीशन ये रहेगी, परवरिश अच्छी करोगे। बिल्कुल सही बात कही है। अगली को माता और दिखा दो भाई साहब। चौथे नंबर पे कौन सी नस्ल आ गई? ये भाई साहब श्यामा थारपारकर है जी। शामा थारपारकर आ गई भाई साहब। हाँ जी, 70% थारपारकर है। जितनी भी गौ माता भाई साहब ने दिखाई है थारपारकर है। थार से लाई है ये। बिल्कुल कहां से थारपारकर लेके है। आते हो भाई साहब ये थारपारकर है? भाई साहब ये लमसम वो गाय है जो जैसलमेर से आई थी, जो सिंगों वाली है। हाँ ये यहाँ लोकल कोई किसान के पास तैयार की गई थी, अच्छा उससे ये लिए। बात है। बाकी जो गाय है जो 3.5 लाख वाली और 2,51 वाली, हाँ ये अपने जानकार किसान है, उनको खुद नहीं सिमन रखवा के खुद नहीं तैयार करवाई है जी। अच्छा वो ब्रीडिंग पे काम करते हैं। हाँ जी, उनसे लिए। ठीक है जी। ये कौन से ब्याह में ब्याही हुई है? ये फर्स्ट ब्यांत भी आई है जी। ओरिजिनल पहला ब्यांत, मुंह से 2 दांत। अच्छा, मेरे को पहला बोलने की ब्यांत है। जरूरत नहीं है, दांत पट के देखो जी। बिल्कुल सही। बाकी किसी को दांत और चेक करना हो तो चेक करवा के दे देंगे। हाँ जी। अंडर क्वालिटी देखो कितनी शानदार लगी है भाई साहब। कंपैक्टेड है, कोई टूटा हुआ डला वडर नहीं है किसी प्रकार का। तो अभी भाई कोई मिल्किंग चेक करेगा तो भाई साहब 13 लीटर की मिल्किंग करवा दूंगा जी। दोनों टाइम की। हाँ जी, खुद भी बछड़ी है और नीचे ही बछड़ी है। बछड़ी कौन सी है इसकी? ये रेड वाली है जी। ये देखो इसमें भाई। अनब्रीडिंग हुई है जी। अच्छा ये बात मैंने है। वीडियो में पहले बोला था, जो अनब्रीडिंग है वो सामने दिखेगी। बिल्कुल सही बात है जी। अनब्रीडिंग है, कोई ब्रीडिंग पे काम नहीं किया है जो किसी प्रकार का। अनब्रीडिंग का है सिस्टम, हाँ अगर जिसमें अनब्रीडिंग हुई उसका रेट ही अनब्रीडिंग वाला है। बिल्कुल सही बात है। तो इसकी कीमत क्या रखी है? इसकी 65,000 रुपए। इसकी मात्र 65,000 रुपए। ये देखो भाई साहब ब्रीडिंग का वो पैसा लगता है। बिल्कुल मात्र 65,000 रुपए में आपको मिल रही है बछड़ी वाली गौ माता, 13 लीटर दूध वाली जी। अगर किसी भाई को गाय पसंद आती है सावधान चेक करना, बाकी चेक करवा के दे देंगे। अगर भाई साहब इसमें कोई अच्छा सीमन रखा हुआ होता तो भाई इसी साहब गौ माता की कीमत कितनी होती? लाख रुपए से बाहर होती है, 1.25 लाख बिल्कुल से सही बात है जी। भाई साहब ने जो स्टार्टिंग में गौ माता दिखाई है 1 नंबर वाली, ये नहीं है, ये भी मारेगी फर्स्ट है तो हाँ डर रही है, बाकी शुद्ध ही ठंडी है, लात मारने का इसको भी नहीं पता है। बिल्कुल सही बात है जी। अगली गौ माता और दिखा दो भाई साहब। 5वें नंबर पे कौन सी नस्ल आ गई? ये भी थारपारकर है जी। ये भी थारपारकर आ गई भाई साहब। हाँ जी, ये भी बिल्कुल डायमंड है। शुद्ध ठंडे स्वभाव की ब्याही हुई है, नीचे बछड़ा है जी। ठीक है। ये कौन से ब्याह में ब्याही है? ये भी दूसरी बार ब्याही है जी। अच्छा दूसरे ब्याह में ब्याही हुई है। हाँ जी। पीछे बछड़ा लेके आए है ना? हाँ जी, ये बछड़ा है ना साथ हाँ में? जी, हाँ जी। अनब्रीडिंग वाला है ना ये भी? ना जी, तो ब्रीडिंग वाला है। इसके सिमन थारपारकर का ही लगा हुआ है। अच्छा ये जरूरी नहीं है भाई साहब। हाँ। मैं एक चीज बताता हूँ, पिछली बार नीलामी हुई थी सीसीबीएफ सूरतगढ़ फार्म में, अच्छा रेड कलर की थारपारकर थी उसमें। लाल कलर की थारपारकर है। बिल्कुल, मैं यूट्यूब पे वीडियो लगी हुई है, कोई भी देख सकता है। अच्छा वो नहीं है। हाँ
ये कौन दूसरे ब्याह में ब्याई हुई? दूसरे ब्याह। कितने दिन की ब्याई हुई है? इसको ब्याई को 6-7 दिन हो गए जी। 6-7 दिन की ब्याई हुई है। हाँ जी। और अभी कोई मिल्किंग चेक करेगा तो अभी 12-13 लीटर की मिल्किंग चेक करवा दे। 12-13 लीटर की मिल्किंग करवा दोगे ना? हाँ जी। तो भाई साहब दूध साफ हो गया या खींच दे रही है अभी? नहीं, अभी दूध बनाए जी कल ही। अच्छा, अभी तैयार होगा ना? गाय 20 दिन में दूध पे तैयार होती है जी। बिल्कुल सही बात है जी। और भाई साहब वाटर क्वालिटी इसकी भी शानदार है गौ माता की, बहुत ही शानदार कम्पैक्टेड है भाई साहब। तो थन है, स्पेस में लगे हुए, कोई एक्स्ट्रा थन नहीं है किसी प्रकार का। जी जी जी। गौ माता लेके आए, चुन चुन के लेके आए हो ना बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल भाई साहब। टाइम लग जाता है थोड़ा, पर जी। गौ माता अच्छी लेके आनी है, सही बात है ना? बिल्कुल बिल्कुल नाम कमाना है ना? बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, कीमत क्या रखी है भाई साहब इसकी? इसकी 1,21,000 रुपए। 1,21,000 में मान सम्मान कर दोगे? हाँ जी, मान सम्मान हो जाएगा। कोई अपने चैनल के माध्यम से आपके पास आना चाहता है तो भाई साहब बिल्कुल जी, मान सम्मान करेंगे जी पूरा पूरा। अगर आप कैटल फार्मिंग, अगर इस वीडियो को देख रहे हो आप जितने भाई, अपना नाम लेके यहाँ पे आओगे तो मान सम्मान किया जाएगा आपका। बिल्कुल किया जाएगा। सही बात है ना? बिल्कुल। अगली गौ माता और दिखा दो भाई साहब। इसमें कौन सी नस्ल आ गई? थारपारकर नस्ल की, ये तो नायाब नगीना है जी। अच्छा, लास्ट में छुपा के रखा था ना? हाँ जी, सफेद सुंदरी। श्वेत सुंदरी। बिल्कुल जी। ये देखो भाई साहब, प्रेग्नेंट है क्या ये? इसको 25 दिन हुए भैया सीमन लगे हुए। अभी सीमन रखवाया है ना? हाँ जी। 25 दिन। ठीक है, 66 सीमन लगा हुआ इसको भी। 25 दिन हुए अभी सीमन रखवाए को। बाकी चेक तो नहीं करवा सकते 1 महीने का ना? देखो जी, अपने प्रेग्नेंट का तो बोलते ही नहीं है, अभी अपने गारंटी है। बाकी सीमन रखवाया है इसका। अपने तो बछड़ी करके दे रहे हैं। बिल्कुल जी। ठीक है। और बिल्कुल व्हाइट है भाई साहब, अंडे जैसी व्हाइट है। बिल्कुल अंडे जैसी व्हाइट है। अंडे जैसी व्हाइट है बिल्कुल। तो भाई साहब कोई इसके माँ का कोई दूध का रिकॉर्ड है क्या इसका? इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड दूसरे ब्यांत का 18 किलो 700 ग्राम का रहा है जी। इसकी माँ का? हाँ जी। उसके दारिद इसका कितना रह सकता है? ये पहले ब्यांत में अच्छी परवरिश होगी तो अभी आप देख लो इसके थनों का गैप, हाँ, ऑर्डर की क्वालिटी देख लो, बहुत ही टॉप क्लास है। बिल्कुल सही बात है जी। बाकी कोई थन और चेक करना हो तो चेक करवा के दे देंगे। जी। थनों से तो बिल्कुल ओके है ना? बिल्कुल ओके, बिल्कुल कंप्लीट। हाँ, ये पहली बार में दूध दे देगी 16 किलो। इतना दे देगी ना? हाँ जी। बिल्कुल जी। और भाई साहब स्पेस सुंदर है, घर पे खड़ी सुंदर लगेगी ये। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कीमत क्या रखी है इसकी? इसकी कीमत 1,11,000 रुपए। 1,11,000 रुपए। 1,11,000 रुपए कीमत रखी है। बाकी हर गौ माता में मान सम्मान हो जाएगा। हो जाएगा ना? हाँ जी। ठीक है जी, बांधो भाई साहब।